देखो आवाज का क्या कर रही है ये? मिस्टू, नो नो नो, घर गई ना। 1 सितंबर 1985 न्यूफाउंडलैंड कनाडा से 690 किलोमीटर दूर नॉर्थ अटलांटिक समुद्र की गहराई में एक विशालकाय जहाज का मलबा पड़ा था। आम लोगों के लिए मलबा, लेकिन शोध करने वालों और एंटीक सामान के सौदागरों के लिए बेशकीमती खजाना।